बेसन वाला दूध सर्दी जुकाम के लिए। उसके लिए चाहिए हमें तो 2 चम्मच देसी घी, 2 चम्मच बेसन, 1 गिलास दूध के लिए। घी में अच्छे से भून लेंगे और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, बेसन देखिए खुशबू आने लगी, अच्छे से भुन गया है। सर्दी जुकाम में ये बहुत फ़ायदा करता है। 1-2 लच्छे केसर के इसमें डालेंगे, 1 गिलास दूध, अच्छे से पका लेंगे। ज़रा सी हल्दी अगर आप डालना चाहें तो। पक गया है, ठंडा हो गया। हम इसमें इलायची डालेंगे, छोटी इलायची। देखिए ये तैयार है हमारा बेसन वाला दूध। इसे बादाम और पिस्ता से गार्निश करेंगे। तैयार है। सर्दी में इसे पीजिए, आपको बहुत फ़ायदा करेगा।